हाय एवरीवन। तो लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस किया था यंग मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो एक रिकॉल करता हूं क्या डिस्कशन किया था कि यदि कोई वायर है और वो किसी फिक्स्ड फिक्स्ड बेस पे हिंज्ड है और एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाता है उस पे और वायर अपनी नॉर्मल लेंथ से एल लेंथ इलोंगेट हो जाता है बिकॉज ऑफ दिस अप्लाइड एक्सटर्नल फोर्स। तो एक रिस्टोरिंग फोर्स जनरेट होता है जो दिस इज इक्वल टू दिस एक्सटर्नल फोर्स और इस पूरे प्रोसेस के दौरान जो स्ट्रेन डेवलप होगा द स्ट्रेन इज डेल्टा एल बाई एल एंड स्ट्रेस इज द रिस्टोरिंग फोर्स एफ divided by cross sectional area of the wire and this restoring force F is equal to F external and divided by A or Young modulus of elasticity will define as stress by strain. What will be the value? F external divided by A divided by delta L by L and this becomes F external L by A delta L. So this is the Young modulus concept. A longitudinal stretching or strain is there. This Young modulus of elasticity is defined in case of solid only. Correct? We can get wire of solid only, not liquid or gas. So elongation is done in case of solid only. Now two other types of modulus of elasticity is defined. That is shear modulus. Shear modulus and bulk modulus. So one by one I discuss. First we will discuss shear modulus. Shear modulus means what? Suppose a cuboid is there. Suppose a cuboid is there and this is our cuboid. Okay. And a tangential force is applied over the surface. Because of this tangential force, the base is fixed, but the upper face, it just bend down by an angle theta. Just like that. Correct? So, the upper face is this angle theta. So what happened? It has a restoring tendency. Once this external force will removed, the block has restoring capacity. It will try to regain its original. These edges, this bended edges, what is bent by a theta angle, this will try to regain its position. So there is a shear stress. Caused in the body. Now, suppose surface area of this upper face is A, then how shear strain and how shear stress is defined? First, do that. The shear strain is nothing but equal to tan theta, angular displacement ka tangent. It is tan theta, correct? So suppose the body is displaced by this a delta L distance. This edge is displaced by delta L length. So what, and the height of the body is L, then shear strain will be tan theta is what? Perpendicular by base means delta L divided by L. And shear stress, because of this strain, what stress is caused in the body? Shear stress. That will be equal to force per unit area. Means F external ke barabar hi restoring force generate hoga. So F restoring divided by face area. Jis par application, area of application. We can write down area of application.
तो ये क्या हो जाएगा कि एफ रिस्टोरिंग जो होगा एफ एक्सटर्नल के बराबर होगा। ठीक है, जब तक फोर्स लगा हुआ है तब तक बॉडी बेंड रहेगी, तो इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो रिस्टोरिंग फोर्स एक्सटर्नल फोर्स एक दूसरे को काउंटर बैलेंस किए रहेंगे। जैसे ही एफ एक्सटर्नल हटाया जाएगा बिकॉज ऑफ दिस रिस्टोरिंग फोर्स बॉडी विल अगेन कम इट्स ओरिजिनल शेप। और एरिया ऑफ एप्लीकेशन मीन्स ये ऊपर वाला जिस पर ये अप्लाई किया गया है टेंजेंशियली फोर्स, दैट फोर्स उसका एरिया दैट इज ए। तो यहां पर एक चीज क्लियर हो जाती है कि ऑल्दो स्ट्रेस हैज सेम डायमेंशन एज दैट ऑफ प्रेशर बट इट इज डिफरेंट देन प्रेशर। करेक्ट, हाउ? यू सी इट इज ऑल्सो ए फोर्स बाय एरिया, डायमेंशन ऑफ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इज देयर, बट स्ट्रेस इज डिफाइंड हियर। बट हो क्या रहा है कि आप टॉप वाले फेस पे देयर इज ए टेंजेंशियल फोर्स एफ और इसका एरिया कितना है ए, तो स्ट्रेस तो डिफाइन हो रहा है। शियर स्ट्रेस की बात करें, यदि शियर स्ट्रेस डिफाइन करना है तो क्या डिफाइन करेंगे, एफ बाई ए। यही वैल्यू शियर स्ट्रेस की है जो रिस्टोर करने की कोशिश करेंगे। बट प्रेशर क्या होगा, प्रेशर यहां पर अपर फोर्स पे जीरो होगा क्योंकि फोर्स जो है वो टेंजेंशियल लग रहा है टू द सर्फेस ऑफ द प्लेन, तो यहां पे प्रेशर जीरो है। बट स्ट्रेस डिफाइन किया गया है एफ बाई ए, क्योंकि स्ट्रेस इज क्वाइट डिफरेंट कॉन्सेप्ट देन प्रेशर। ऑल्दो डायमेंशन इज सेम, स्ट्रेस इज रिस्टोरिंग नेचर ऑफ द बॉडी, जो डिफॉर्मेशन है उसको रिस्टोर करने के लिए जो बॉडी अंदर स्ट्रेस पैदा कर रही है वो प्रेशर के फॉर्म में नहीं पैदा कर रही है, इट इज इन फॉर्म ऑफ फोर्स, रिस्टोरिंग फोर्स एक्टिंग पैरेलल टू द टॉप फेस ऑफ दिस बॉडी। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट हियर कि हाउ द स्ट्रेस डिफर्स फ्रॉम प्रेशर, ऑल्दो द डायमेंशन इज सेम एंड द फॉर्मूला इज ऑलमोस्ट सेम। एनीवे, तो शियर स्ट्रेन वी हैव डिफाइंड, शियर स्ट्रेस वी हैव डिफाइंड, तो a new type of modulus of elasticity is defined, that is shear modulus of elasticity, shear modulus of elasticity represented by eta is equal to kya ho jayega, shear stress by shear strain, एंड दिस इज इक्वल टू नाउ आई पुट द वैल्यू, तो जो अप्लाइड फोर्स है एफ डिवाइड बाई ए एंड टेन ऑफ थीटा, हम चाहें तो डेल्टा एल बाई एल के फॉर्म में भी लिख सकते हैं यदि डेल्टा एल और एल का डायमेंशन दिया हुआ है। तो ईटा इज इक्वल टू एफ बाई ए टेन थीटा, ए टेन थीटा। तो दिस इज योर फॉर्मूला, शियर स्ट्रेस इज ऑलवेज लेसर देन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। हाउ? सपोज दिस वायर इज, ए वायर इज देयर एंड इट इज हिंज्ड एट ए बेस, तो सपोज इफ आई पुट ए प्रेशर लाइक दिस एफ, क्रॉस सेक्शनल एरिया इज ए, दिस टॉप सर्फेस एरिया इज ए, तो वॉट हैपन कि द बॉडी विल एलोंगेट इन लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन, सम लेंथ विल इंक्रीज एंड स्ट्रेस, दिस इज एक्सटर्नल फोर्स इक्वल टू एक्सटर्नल फोर्स, वन रिस्टोरिंग फोर्स विल बी जनरेटेड एंड स्ट्रेस जनरेटेड विल बी, स्ट्रेस इज इक्वल टू एफ एक्सटर्नल डिवाइडेड बाय ए। करेक्ट, नाउ सी अनदर सिनेरियो, दिस फोर्स इज रिमूव्ड फ्रॉम हियर, करेक्ट, एंड body again regains its original shape. Now, if I apply tangentially a force here, like that, then what happened? This wire will little bit bend like that. Same as this cube. So, ab kya hoga? Ki because of this external tangential force, the wire will bend it like this. But once the force is removed, वायर विल अगेन रिगेन इट्स ओरिजिनल पोजिशन, तो अगेन ए रिस्टोरिंग फोर्स विल जनरेटेड, बट इन दैट केस शियर स्ट्रेस इज जनरेटेड, लॉन्गिट्यूडनल नहीं, इट्स ए शियर स्ट्रेस। तो शियर स्ट्रेस क्या हो जाएगा, एफ एक्सटर्नल बाई ए, सेम एरिया जो सरफेस एरिया है बट इस टाइम एक्सटर्नल फोर्स किधर काम कर रहा है, टेंजेंशियली। अब यदि एक्सटर्नल फोर्स दोनों केसेस में सेम हो तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस हमेशा शियर स्ट्रेस से
ज्यादा होगा. लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस विल बी मोर देन शियर स्ट्रेस. दैट इज द कॉन्सेप्ट. तो इन द सेम बॉडी यू कैन क्रिएट शियर स्ट्रेस, इन द सेम बॉडी यू कैन क्रिएट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस डिपेंडिंग अपॉन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स ऑफ एप्लीकेशन व्हाट एक्सटर्नली इज अप्लाइड ओवर ही. तो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ शियर स्ट्रेस. So let us solve one numerical so that we can understand it very clearly. Now we'll solve this question. A square slab of side 50 cm and thickness 10 cm. ठीक है. तो दो साइड्स जो है उस स्लैब की 50 सेंटीमीटर है और एक साइड हाइट वाली साइड जो है वो 10 सेंटीमीटर है. इज सब्जेक्टेड टू ए शेयरिंग फोर्स ऑन इट्स नैरो फेस. अब ऑन इट्स नैरो फेस बोल रहा है तो समझना ऐसे पड़ेगा कि वो किस तरीके से ये स्क्वायर स्लैब रखा हुआ है. ऑन द फ्लोर, करेक्ट. इट्स लाइक दैट. तो ये नैरो फेस मींस ये जो 10 सेंटीमीटर वाला साइड है, दिस इज 50, दिस इज 50, इस पे बेस पे नहीं रखा हुआ. ये किस बेस पर रखा हुआ है? 10 और 50 वाला जो साइड है उसी बेस पर ये रखा हुआ है, तभी ये नैरो साइड वाला, ये जो ऊपर वाला फेस है, ये नैरो फेस हो गया, मींस कम एरिया वाला फेस हो गया. इसी पर स्ट्रेस लगाया गया. यही क्वेश्चन बोलना चाह रहा है. क्या बोल रहा है? ए स्क्वायर स्लैब ऑफ साइड 50 सेंटीमीटर, मतलब दो साइड तो इसकी 50 और 50 सेंटीमीटर है, एंड थिकनेस 10 सेंटीमीटर. थिकनेस और हाइट, एक साइड इसकी 10 सेंटीमीटर है. Subjected to a shearing stress on its narrow face means ये narrow face 10 और 50 वाला जो face है ये ऊपर और नीचे होना चाहिए, तभी उस पर यह tangential force apply किया गया. कितना है tangential force apply किया गया? F external is equal to 9 into 10 to the power 4. The lower edge is fixed at the floor. तो ये नीचे वाला जो narrow face है, ये वाला, ये जो है floor पर fix है, मतलब बॉडी डिस्प्लेस नहीं होगी इसकी वजह से. ठीक है. हाउ मच विल द अपर एज विल बी डिस्प्लेस. तो ये स्ट्रेस और स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट को बोल रहा है कि कितना ज्यादा शेयरिंग स्ट्रेन इसमें जनरेट होगा वो हमको बताना है. तो सबसे पहले क्या होगा? ये बॉडी बेंड हो जाएगी. ये जो पूरा बॉडी है वो मैं 1D में बना रहा हूं, एक ही साइड में ये बेंड होगी. कितना बेंड होगी? थीटा एंगल. इट इज bended by an angle theta, correct. Okay, now one more thing is there. The shearing modulus of elasticity, shearing modulus of elasticity, ये दिया हुआ है 5.6 into 10 to the power 9 न्यूटन पर मीटर, करेक्ट. ये डाटा भी दिया हुआ है. तो अब मान लिया कि 10 बॉडी थीटा एंगल से डिस्प्लेस हो गई, तो व्हाट इज शेयरिंग स्ट्रेन? शेयरिंग स्ट्रेन इज इक्वल टू 10 थीटा, अभी मैंने डिस्कस किया था, करेक्ट. अब शेयरिंग स्ट्रेस कितना डेवलप हुआ? रिस्टोरिंग फोर्स एफ एक्सटर्नल के बराबर होगा. तो शेयरिंग स्ट्रेस is equal to what? F restoring divided by area of application. तो F restoring जो है F external के बराबर होगा, और area वही narrow face का area, तो tough face area. तो अब apply कर देते हैं 9 into 10 power 4, और tough face area क्या हो गया? 50 centimeter ये length हो गई और 10 centimeter ब्रेथ हो गई. तो 50 इंटू 10 ये तो सेंटीमीटर में हुआ, और दोनों को 10 टू द पावर माइनस 4 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये मीटर SI यूनिट में आ गई वैल्यू, करेक्ट. तो ये वैल्यू आ गई 9 इंटू 10 पावर 4 डिवाइडेड बाई, यहां पे क्या जाएगा, 5 इंटू 10 टू द पावर माइनस 2, और ये वैल्यू हो जाएगी 9/5 इंटू 10 टू द पावर 6. दिस इज योर स्ट्रेस, शेयरिंग स्ट्रेस, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. अब हुक्स लॉ से हम क्या जानते हैं? अंडर इलास्टिक लिमिट दिस ईटा विल बी इक्वल टू
स्ट्रेस बाय स्ट्रेन, स्ट्रेस बाय स्ट्रेन। तो अब तो क्या हो जाएगा, स्ट्रेन इज इक्वल टू टेन थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, स्ट्रेस बाय ईटा, स्ट्रेस बाय ईटा। तो अब स्ट्रेस की वैल्यू रख देते हैं 9/5 1.8 इंटू 10^6 डिवाइडेड बाई 5.6 इंटू 10^9। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, 3/56 इंटू 10^-3 और कैंसिल करें इसको, तो 9 एंड दिस इज 8, तो 9/28 इंटू 10^-3। तो टेन थीटा की वैल्यू यहां आ जाएगी, टेन थीटा क्या है, दिस इज थीटा, टेन थीटा इज दिस डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई हाइट, यही डिस्प्लेसमेंट पूछ रहा है, हाउ मच विल द अपर एज विल बी डिस्प्लेस, तो दिस इज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ अपर एज। तो यही जो है एक ये ट्रायंगल क्रिएट कर रहा है, तो टेन थीटा इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई हाइट, हाइट कितनी है 50 सेंटीमीटर, तो टेन थीटा हो जाएगा डेल्टा एल बाई 50 × 10^-2 एसआई यूनिट में कन्वर्ट कर दिया, ये किसके बराबर होना चाहिए, टेन थीटा इसके बराबर होना चाहिए, 9/28 × 10^-3। तो ये क्या दे देगा, डेल्टा एल इज इक्वल टू ये हो जाएगा 50 × 9 × 10^-3 डिवाइडेड बाई 28, करेक्ट। तो ये वैल्यू हो जाएगी, ये वैल्यू जो आ जाएगी, डायरेक्ट मैं लिखा हूं, ये वैल्यू आ जाएगी 0.16 mm, व्हाट आई हैव कैलकुलेटेड, यू मे चेक बाय कैलकुलेटर, नो इश्यू। तो 0.16 mm का जो अपर एज है वो शिफ्ट होगी। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट फॉर सीरीज स्टेट्स एंड बेस्ड न्यूमेरिकल। द थर्ड टाइप ऑफ मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इज बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, इट इज रिलेटेड टू वॉल्यूम डिफॉर्मेशन, वॉल्यूम डिफॉर्मेशन। सपोज ए मटेरियल इज ऑक्युपाइड इन वॉल्यूम वी, ठीक है, अंडर इक्विलिब्रियम कंडीशन, बाहर कुछ प्रेशर लग रहा है, ठीक है, या एक्सटर्नल फोर्स के कारण जो प्रेशर लग रहा है, वी कैन टॉक एफ पी, या तो डायरेक्टली पी की बात करें, या एफ एक्सटर्नल लग रहा है, तो ए से डिवाइड करेंगे तो पी के बराबर हो जाएगा, इट विल कन्वर्ट इनटू पी। तो ये वी वॉल्यूम ऑक्युपाई कर रहा है, करेक्ट। अब मान लिया कि देयर इज ए एडिशनल प्रेशर डेल्टा पी इज अप्लाइड, मींस अब प्रेशर क्या हो गया, पी प्लस डेल्टा, पी इज इंक्रीज बाय सम एडिशनल प्रेशर डेल्टा पी। पी के टर्म में मैं क्यों बात कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर डायरेक्ट प्रेशर जो है, क्योंकि प्रेशर फोर्स जो है परपेंडिकुलर टू द फेस लग रहा है, तो डायरेक्ट प्रेशर जो है वो स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करेगा, तो वी नीड नॉट टू बादर अबाउट एक्सटर्नल प्रेशर एंड एरिया, डायरेक्टली व्हाट एवर प्रेशर इज मेजर्ड इट विल रिप्रेजेंट द स्ट्रेस हियर। तो सपोज डेल्टा पी प्रेशर इज मोर अप्लाइड एंड ड्यू टू दैट द वॉल्यूम ऑफ द मटेरियल श्रिंक्स टू सम लोअर वॉल्यूम, दैट इज वी माइनस डेल्टा वी। तो चेंज इन वॉल्यूम कितना आया, डेल्टा वी, ओरिजिनल वॉल्यूम क्या था, वी। तो दिस इज व्हाट, दिस इज योर स्ट्रेन, दिस इज योर स्ट्रेन डेवलप्ड इन द बॉडी। अब बिकॉज ऑफ स्ट्रेन द बॉडी विल डेवलप ए स्ट्रेस, बॉडी स्ट्रेस डेवलप करेगी, क्या चाहेगी बॉडी, कि ये जैसे ही ये एक्सटर्नल प्रेशर जो डेल्टा पी एडिशनल ऐड किया गया ये रिमूव हो एंड इट विल रिगेन इट्स ओरिजिनल शेप। तो स्ट्रेस जो डेवलप होगा वो किसके बराबर होगा, अंडर इक्विलिब्रियम कंडीशन एक्सटर्नल जो एडिशनल प्रेशर इंपोज किया गया पी पर, तो वी वॉल्यूम पे बॉडी एग्जिस्ट कर रही थी और जैसे ही डेल्टा पी उस पर अप्लाई किया गया एक्स्ट्रा फोर्स, तो वॉल्यूम श्रिंक हो गया डेल्टा वी। तो ये डेल्टा पी फोर्स के बराबर जो एडिशनल फोर्स किया गया है उसकी नॉर्मल कंडीशन से, एडिशनल प्रेशर जो क्रिएट किया गया है ये डेल्टा पी के बराबर, बॉडी रिस्टोरिंग स्ट्रेस, रिस्टोरिंग फोर्स जनरेट करेगी, और स्ट्रेस के टर्म में बात करें तो डायरेक्टली प्रेशर के बराबर होगा, फोर्स के टर्म में बात करेंगे तो एरिया का कंसिडरेशन लेना पड़ेगा, लेकिन चूंकि यहां पर प्रेशर के टर्म में बात कर रहे हैं तो ये डायरेक्टली जो चेंज इन प्रेशर है वही इसके अंदर का इस बल्क स्ट्रेस होगा, करेक्ट।
तो हमने स्ट्रेस कैलकुलेट कर लिया, स्ट्रेन कैलकुलेट कर लिया एज पर हुक्स लॉ, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होगा, के इज इक्वल टू स्ट्रेस बाय स्ट्रेन। तो स्ट्रेस क्या है, डेल्टा पी, और स्ट्रेन क्या है, डेल्टा वी बाई वी। तो वैल्यू क्या आ जाएगी, वी डेल्टा पी बाई डेल्टा वी, या डिफरेंशियल फॉर्म में इसको लिख सकते हैं वी डी पी बाई डी वी। तो प्रेशर के अनुसार बॉडी कितना श्रिंक हो रही है, रेट ऑफ चेंज ऑफ प्रेशर विद रेस्पेक्ट टू वॉल्यूम, यही उसकी बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है। तो यदि हल्का से वॉल्यूम चेंज में बॉडी ज्यादा पोज करती है तो उसकी बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इज मोर। अच्छा, बल्क ऑफ मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो है वो तीनों ही केसेस में, तीनों ही स्टेट्स में एप्लीकेबल है, सॉलिड लिक्विड एंड गैस, सॉलिड लिक्विड एंड गैस, क्योंकि वॉल्यूम तीनों ही स्टेट्स में कंप्रेस किया जा सकता है बिकॉज ऑफ एक्सटर्नल फोर्स और एक्सटर्नल प्रेशर। बट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस एंड शियर स्ट्रेस, टेंजेंशियल फोर्स लिक्विड और गैस पे नहीं लगाया जा सकता है। सिमिलरली एक वायर का कॉन्सेप्ट इमेजिन करें तो वो सॉलिड के केस में ही एप्लीकेबल है। तो फर्स्ट दोनों मॉडल्स ऑफ इलास्टिसिटी वो सिर्फ सॉलिड स्टेट के लिए ही डिफाइंड है, और बल्क मॉडल्स ऑफ इलास्टिसिटी ये तीनों ही स्टेट्स के लिए डिफाइंड है। दिस इज द फॉर्मूला। तो लेट अस सॉल्व वन न्यूमेरिकल सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड हाउ दिस इज अप्लाइड इन द सिस्टम। तो नाउ द क्वेश्चन इज, द एवरेज डेप्थ ऑफ इंडियन ओशन इज अबाउट 3 किलोमीटर। तो 3 किलोमीटर का डेप्थ का ओशन है, करेक्ट। तो दिस इज 3 किलोमीटर, 3000 मीटर। कैलकुलेट द कंप्रेशन डेल्टा वी बाई वी। तो जो बॉटम ऑफ वाटर एट द बॉटम ऑफ द ओशन, तो ये बॉटम वाले पानी के लिए बोल रहा है, वाटर के लिए बोल रहा है कि डेल्टा वी बाई वी की वैल्यू कैलकुलेट करो कि कितना कंप्रेस्ड होगा ये पानी इन कंपेयर टू सरफेस, ठीक है। तो सरफेस पे तो प्रेशर क्या लग रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, बट जो बॉटम पे लग रहा है देयर इज सम डेल्टा पी आल्सो, करेक्ट। तो बॉटम पे वी आर फीलिंग पी प्लस डेल्टा पी, और ये डेल्टा पी क्या है, एच रो जी के बराबर है। जो पानी जो इसको कंप्रेस कर रहा है इसकी वजह से अंदर का पानी ज्यादा कंप्रेस हो जाएगा, डेंस हो जाएगा ज्यादा, करेक्ट। तो वही पूछ रहा है कि डेल्टा वी बाई वी ये कितना कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर यहां पर काम करेगा। तो सीधा हम डायरेक्ट लगा सकते हैं फॉर्मूला, के इज इक्वल टू वी डेल्टा पी बाय डेल्टा वी, वी डेल्टा एडिशनल प्रेशर जो लगेगा उसी के हिसाब से कंप्रेस होगा, करेक्ट। तो पूछ कह रहा है डेल्टा वी बाय वी, तो मैं इधर ले आता हूं, डेल्टा वी बाय वी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डेल्टा पी बाय के। और डेल्टा पी कितना है, एडिशनल, भाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां लग रहा है पी, और डेल्टा पी जो है पी के साथ जो लग रहा है वो एच रो जी, तो डेल्टा पी को लिख सकता हूं एच रो जी बाई के। तो वैल्यूज रखता हूं, एच 3000 करेक्ट, 3000 इंटू, अब पानी की एसआई यूनिट में डेंसिटी हो गई 1000 kg/m³, करेक्ट, इंटू जी, जी की वैल्यू दी हुई है 10, डिवाइडेड बाय के, के की वैल्यू भी दी हुई है 2.2 × 10⁹। सभी यूनिट्स मैंने एसआई में रख दिया तो उसमें कोई इशू नहीं है। तो ये वैल्यू जब कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी 1.36 × 10⁻²। तो फ्रैक्शनल स्ट्रेन आ गया, ये दिस इज फ्रैक्शनल स्ट्रेन इन वॉल्यूम, करेक्ट। और परसेंटेज डेल्टा वी बाई वी की बात करें तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1.36%। क्या मतलब हुआ कि बॉटम का पानी जो है वो 1.36% इसका जो है ये फ्रैक्शनल जो है वॉल्यूम वो और कंप्रेस हो जाएगा इन कंपेयर टू द सरफेस। तो दैट वे दैट कैलकुलेशंस आर मेड फॉर वेरियस एप्लीकेशंस इन द फील्ड ऑफ फिजिक्स। तो आज के लिए बस इतना ही, और यदि वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
ताकि मेरा भी मोटिवेशन बना रहे, और ऐसे ही मैं वीडियो बना के डालता रहूं जो आपको हेल्पफुल हो। थैंक यू वेरी मच।